हम बुलाने जा रहे हैं सुपर कोयटा के कप्तान, प्लीज वेलकम सना जावेद। सीधी सादी खुशी है सुपर। भाई तालियां होनी चाहिए सना के लिए। हेलो सना भाई, वाह। मुझे लगा आज तुम्हारी भी तबीयत खराब होगी। सोच तो रही थी। हाँ ना, हारने के बाद सब अपनी तबीयत खराब कर रहे हैं, लेकिन अब देखते हैं आज आप दोनों क्या करते हैं। आज आप लोगों के लिए खेलेंगे, अच्छा खेलेंगे, स्ट्रेस फ्री खेलेंगे। कर्शी जामिश्री की बोर्ड माइक किसका चाहिए?